हाय फ्रेंड्स, मैं मयूर। आज आया हूँ मैं एक गाड़ी विजिट में गाड़ी स्टार्ट करने के लिए। ये गाड़ी i10 है, Hyundai i10। इसके अंदर प्रॉब्लम है फ्रेंड्स कि गाड़ी पेट्रोल में से सीएनजी में कन्वर्ट नहीं हो रही है। आप देख रहे हो ये जब तक लाइट ब्लिंक करेगा तब तक गाड़ी पेट्रोल में ही स्टार्ट रहेगी। तो करते हैं गाड़ी स्टार्ट। गाड़ी स्टार्ट है। गाड़ी अभी पेट्रोल पे है। लाइट सीएनजी का ब्लिंक करता है तब तक गाड़ी पेट्रोल में, जब भी ब्लिंकिंग करना बंद करेगा तभी गाड़ी सीएनजी पे कन्वर्ट हो जाएगी। अभी हो नहीं रहा है फ्रेंड्स। तो इस गाड़ी में यही प्रॉब्लम है, ये बताने वाला हूँ कि ये क्या प्रॉब्लम है। तो एक और चीज़ बताता हूँ आपको। अभी गाड़ी में प्रॉब्लम ये हुआ था, गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही थी, पेट्रोल पे भी नहीं हो रही थी गाड़ी स्टार्ट ही। तो इसमें ये प्रॉब्लम था कि ऑनर को पता ही नहीं चला कि गाड़ी पेट्रोल पे चलती है या सीएनजी पे। उसको ऐसा लगा कि गाड़ी सीएनजी पे ही चलती है और गाड़ी चल रही है पेट्रोल में। तो इसमें क्या, वो पेट्रोल खत्म हो गया तो गाड़ी यहाँ पे रिजर्व में आ गई। गाड़ी रिजर्व में आने के बाद गाड़ी में पेट्रोल खत्म हो गया तो गाड़ी पेट्रोल पे भी चलना बंद कर दिया। स्टार्टिंग ट्रबल हुआ इसमें। जब भी गाड़ी स्टार्ट करते तो स्टार्ट नहीं हो रही थी। तो अभी हमने पेट्रोल डलवाया है और इसके अंदर प्रॉब्लम यह है फ्रेंड्स कि हमने पूरा चेक किया तो इसके अंदर जब जो गाड़ी स्टार्ट होती है पेट्रोल में होने के बाद वो सीएनजी में कन्वर्ट होती है। तो यहाँ पे चूहों ने वायर काट लिया उसका तार। गाड़ी रास्ते में बंद हो गई थी तो मैं जाके देखा तो गाड़ी पेट्रोल खत्म हो गया था। ऑनर को ऐसा लगा गाड़ी सीएनजी पे ही चलता है, लेकिन गाड़ी पेट्रोल पे ही चलता था। तो सीएनजी पे डायरेक्ट करके पंप पे लेके आए गाड़ी और पेट्रोल डलवाया तो गाड़ी पेट्रोल में ओके। अब सीएनजी में भी स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। जो सीएनजी वायरिंग के अंदर जो वायर रहता है पेट्रोल में से गाड़ी डायरेक्ट सीएनजी में कन्वर्ट करने के लिए, उसके प्लग वायर का इग्निशन कोयल आता है, यहाँ पे लगाना रहता है। तो वो वायर चूहों ने काट लिया था फ्रेंड्स। तो मैंने उसको कंप्लीट लगा लिया है, फिट कर दिया है वायर टेप लगा के। अब मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ गाड़ी। इग्निशन ऑन, डायरेक्ट गाड़ी स्टार्ट। अब देख सकते हो सीएनजी में डायरेक्ट गाड़ी आ जाती है। अभी गाड़ी स्टार्ट नहीं है लेकिन ये सीएनजी का लाइट ब्लिंक कर रहा है। अब स्टार्ट करूंगा तो सीधे ही सीएनजी पे आ जाएगा। आ गया, ये सीएनजी पे गाड़ी स्टार्ट हो गया फ्रेंड्स। अगर आपकी गाड़ी में ये प्रॉब्लम है, गाड़ी पेट्रोल में ही चलती है, सीएनजी में कन्वर्ट नहीं होती है, तो ये वायरिंग आप चेक करवा सकते हो। कोई बार स्विच में भी प्रॉब्लम रहता है। सीएनजी कार में कस्टमर को मालूम नहीं रहता कि गाड़ी सीएनजी पे कब चलती है। जब तक सीएनजी की लाइट ब्लिंक करती है तो गाड़ी पेट्रोल पे ही समझिए। ब्लिंक करना बंद कर दे, 100 करती है कंप्लीट, तो समझिए गाड़ी सीएनजी पे हो गई। तो पेट्रोल पे गाड़ी स्टार्ट हो गई, सीएनजी पे कन्वर्ट होती है। कन्वर्ट होने के बाद सीएनजी का लाइट ब्लिंक करना बंद कर देता है तो समझिए गाड़ी सीएनजी पे स्टार्ट है। अभी स्टार्टिंग ट्रबल थी, पहले गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही थी। अभी तो हमने पेट्रोल डलवाया तो पेट्रोल पे स्टार्ट हो जाती है एकदम। ठीक है, ऐसा ही वीडियो देखने के लिए मयूर मोटर्स चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। स्टार्टिंग पेट्रोल पे होता है और सीएनजी पे कन्वर्ट हो जाती है गाड़ी। अब कंप्लीट है गाड़ी, ओके। मेरे गाड़ी को जो प्रॉब्लम था, इसके पहले जो मयूर मोटर्स में मैकेनिकल ने बताया कि पेट्रोल में से सीएनजी में कन्वर्ट नहीं होती, इसलिए मैंने इसको फ़ोन किया। तो करीबन 10 किलोमीटर 7 या 8 मिनट में आके मेरा जो प्रॉब्लम था उन्होंने अच्छी तरह से सॉल्व किया और मुझे इसकी सर्विस बहुत अच्छी लगी। आप भी इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। थैंक यू मयूर मोटर्स। ओके।